मैं आया भैया की दुकान पे और यहाँ से लिया एक ईयरफोन। आज मैंने ख़रीदी है एक 100 रुपये की ईयरफोन। तो देखते हैं इसके टेस्टिंग करके इसमें साउंड कैसे सुनने को आता है। तो मैंने इस ईयरफोन की पूरी टेस्टिंग करके देख लिया है। तो साउंड ठीक ठाक है, गेम में भी अच्छा साउंड आ रहा है। अगर आप लेना चाहते हो तो ले सकते हो, क्योंकि 100 रुपये में अपना काम चल जाता है। नॉर्मल सा साउंड है, अपना काम चल जाएगा इसमें। तो आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और चैनल सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों को शेयर कर देना। हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। चलो।